इस लड़की ने 4 महीनों से कुछ भी नहीं खाया और वो अभी भी जिंदा है और बिल्कुल ठीक है। वो लड़की को किसी किस्म का फरिश्ता समझने लग जाते हैं, लेकिन गांव का चीफ उसे फ्रॉड कहता है और एक नर्स को बुलाता है ताकि वो सच साबित कर सके। नर्स लड़की से पूछती है कि उसने क्या खाया और वो कहती है कि वो कुछ भी नहीं खाती। नर्स पूरे घर की तलाशी लेती है और उसे कोई भी खाने की चीज़ वहाँ नहीं मिलती। फिर उसकी नज़र एक बहुत पुरानी तस्वीर पर पड़ती है।